हम लोग कमले डिस्ट्रिक्ट में हैं और मेरे साथ दो दोस्त, एक दुलम और ये दी सर है। और हम लोग यहाँ से निकलेंगे रोस्टिंग के लिए। Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a would I have a chance? Would you read my letter if I had it sent? If I wrote you a letter now, would I have a chance? ये अरुणाचल का स्टेट एनिमल है जिसका नाम मिस्टी है। बोल सकते हैं आप अरुणाचल में आए और यहाँ नदी नहीं घूमे तो आप समझ लीजिए कि कुछ भी नहीं घूमे। ये जो नदी है ये इसका नाम सिंगिंग नदी है और काफ़ी साफ पानी है इसके अंदर और दूर दूर से लोग आते हैं नहाने के लिए। रोस्टिंग इस तरह से किया जाता है। देखिए हम लोग मछली पकड़ के इसको जला रहे हैं। ये जो यहाँ ये इस नदी का लोकल मछली है। जैसे ये भी एक मछली ही है ना? ये एक सार्क आ रहा है सर, बाहुबली आ रहा है, बाहुबली। ये नकली सार्क है। लीगू सिंह नदी का ये सार्क है, ये जो बाहुबली। अब ये तली में तपियो। हम लोग अभी मस्ती करके आया है नदी में, खूब मस्ती किया, नहाया, एंजॉय किया, मछली पकड़ा और मछली को रोस्टिंग करके अभी हम अपने घर की ओर वापस लौट रहा है। इसको बोलते हैं लोकल बैग। इसको बोलते हैं लोकल बैग और हम अपना लैंग्वेज में नारा बोलते हैं, नारा। हाँ, तो हम इसमें सब कुछ डाल सकते हैं। अच्छा ये क्या है? ये इसको लोकल में क्या बोलते हैं? अच्छा। ये मेरा शहर दोस्त है। आप तलिया से आए हैं ना, दापो में आए हैं, लीगू बस्ती में घूमने आए हैं। लीगू बस्ती में बहुत मजा मुंगना है अभी है। और मछली को रोस्टिंग, मछली को जला के भी खाए, बहुत टेस्टी था।